चल अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो करने स्टार्ट। उन्होंने खोलिया, उन्होंने ही खोल देने पट्ठे थोड़ी लिया के पाए। इन्होंने भी खोल दिता है। बाकी खान पीन दे 2-4 मिनट खा रहे फिर थले छड़ी है। पानी चेंज कर देंगे। इन्हों उत्ते रहन देने। मुर्गी ने अंडा देना 1-2 दिन तक, तो इन्होंने उत्ते रहन देने। बाकी वो 3 बच्चियां थले छड़ चलना, उन्होंने भी ही दाना पा देनी है। दाने खत्म होए हैं, दाने में लैन देने थले। हूँ पाने है नग, आटा भी थोड़ा आंदा। दाना पानी सब का हो गया। इन्होंने भी पच रहे इन्हें भी पच रहे। बाकी इन्होंने आटा पाने, आटा आंदा है। दोपहर का टाइम होया, छत में आया तो इन्होंने हूँ खोलिया। सुबह का दाना पानी बिच ही पा छड़िया। हूँ करी बार बूर फेर के तो इन्होंने फिर बिच ढक देने। तकरीबन इन्हें खा पी लिया तो हूँ डकी है इन्होंने। बस शामी में दाना पानी पा देंगे। चूचे सारे घर आ गए तो इन्होंने डकी हूँ। तो अज की वीडियो इतनी एंड करने उम्मीद है वीडियो अच्छी लगी होगी। लाइक कर दो, चैनल सब्सक्राइब कर दो। अल्लाह हाफिज़।